वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो गाइस। तो कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। तो मैं अभी जा रही हूँ कालती के पार्क। आज मेरा प्रैंक वीडियो शूट है, तो मैं आज निब्बा निब्बी के ऊपर फटिंग प्रैंक करने वाली हूँ। तो आज का वीडियो जबरदस्त होने वाली, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा जो सेटअप वो रेडी हो रही है, वो देखो वो पूरा सेट कर रही है, क्योंकि प्रैंक में तो सब कुछ पहले सेट कर लेना पड़ता है। अभी तो रात से लाना बाकी है, टीम मेंबर्स अभी आए नहीं हैं। वो बोल रहा है कि पहले से स्टार्ट कर देते हैं, अगर अच्छा रिएक्शन आ गया तो बहुत अच्छा है। वो कैमरा लेके स्टार्ट है, अभी वो जितना पब्लिक है शायद तब नहीं होंगे। हाँ ये भी हो सकता है। तो अपना कैमरा उठा लिया, क्योंकि वो तो छुपके से वीडियो बनाएगा ना, तो अपना पोजीशन पहले ही देख लिया है कि कहाँ ठीक है, कहाँ ठीक लगेगा, कहाँ छुपा के कैमरा कर सकते हैं। ऐसा पोजीशन वो ले रही है। देखो तो मेरा बैग है, उसमें रहेगा स्पीकर, जिस पर मैं बजाऊंगी फर्टिंग साउंड। क्योंकि आज का वीडियो जो जबरदस्त हुई है ना, वो देखो वो दोनों जा रही है, मतलब वो भी थक गए हैं। बहुत टाइम से मैं खड़े होके वीडियो बना रही थी, फिर मैं भी थोड़ा थक गई। इतना ज़्यादा धूप है, 42 डिग्री गर्मी, तो समझ सकते हो ना, एक चैलेंज हो जाता है। इतनी 42 डिग्री गर्मी है ना, बाहर निकलना ही एक चैलेंज हो जाती है। उसके ऊपर पब्लिक के ऊपर प्रैंक तो इतना ईजी नहीं होता। फिर मैं प्रैंक करके थोड़ा थक गई थी, मैं थोड़ा रेस्ट कर लूँ। और आज का जो रिएक्शन आया, इस बार पे मैंने पहले भी वीडियो बनाया है प्रैंक, बहुत सारी वीडियो बनाया है, पर इतना अच्छा रिएक्शन नहीं आता। आज जो रिएक्शन आई है, ज़बरदस्त लाजवाब एक रिएक्शन आई है। आज का वीडियो मिस मत करना, मैं डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिंक दे दूँगी। लोगों की फ़ोटो शूट चल रही है, जब देखो तब इन लोगों की फ़ोटो खिंचाई चलती रहती है, देख सकते हो। मेरा फोटो खींचने का कोई इरादा नहीं है इन लोगों का। मैं बोल रही हूँ कि मुझे ड्यूटी चेंज करनी है, फिर ये लोग सुनता ही नहीं है, अपनी धुन में बिजी है। देखो ये देखो, ये दोनों এখন बैठ रहे हैं, क्योंकि उन दोनों का अभी वीडियो पार करनी है ना, कैमरे का वीडियो वो लेना है फ़ोन में। वो कर सकता है ना, उसको ऐसा शर्म ये ऐसा कुछ नहीं लगता। अगर आप जाओगे ना तो दूसरा गांव में आके पूरा मचा दूंगा आके जुल्फी। फिर जुल्फी कब तक आएगा? आ जाएगा ना तो देख सकते हो फ्रेंड, मैं पूरा बाल बांध लिया, क्योंकि बांधने से तो बाइक पर ना बाल इधर उधर हो जाते हैं, इसलिए मैंने अच्छी तरीके से बांध लिया। फिर वो दोनों अभी आ रहे हैं, हम अभी बाइक पे चढ़ेंगे। पर रास्ता हमारे साथ नहीं जाएगा, क्योंकि तीनों बाइक पे नहीं जाएंगे, वो गाड़ी में आएगा बस से, हम दोनों जाएंगे। तो ठीक है, चलो मिलती हूँ बाद में। धूप देख सकते हो, हम बाहर जा रहे हैं चल के। इतना ज़्यादा गर्मी है, इतने धूप में कौन घर से निकालता है भाई। मैं निकलती हूँ अपने चैलेंज लेके, इतनी धूप में कुछ ना कुछ मैं चैलेंज लेती रहती हूँ पब्लिक के ऊपर। फिर पब्लिक तो गुस्सा हो जाएगा ना, फिर कोई बात नहीं, मेरी ऑडियंस मुझे जो जो चैलेंज देती है मैं लेती हूँ। फिर सबको एंटरटेन करना मेरी काम है, तो मैं एंटरटेन करती हूँ इतना धूप में चैलेंज लेके। मोटू के लिए खड़े हैं, हम दोनों को थोड़ी देर चलने के लिए बोला था, नहीं तो कितना चल के आगे वो नहीं आया। धूप में निकल ही नहीं सकते बाहर। देखो रास्ते जा रही है, हम अभी निकल गए हम दोनों। अभी मैं वीडियो बना के घर वापस जा रही हूँ। तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छा हुआ है, क्योंकि बहुत अच्छा रिएक्शन भी मिला है मुझे। निब्बा निब्बी के ऊपर प्रैंक कर रही हूँ, तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो इसीलिए मैं बोल रही हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, वीडियो कैसा लगा कमेंट पर ज़रूर बताना। और हाँ, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।